तो सभी भाइयों को जय श्री राम। मैं हूं शिवांग और आप देख रहे हैं मेरे साथ शिवांग ब्लॉग। तो दोस्तों आज अपन चेक कराते हैं अपने शेरा का लुक। बहुत ही सुंदर दिख रहा है शेरा, एकदम हरियाली में खड़ा है। तो दोस्तों अब कर ली जाए शेरा की थोड़ी सी सफाई। खड़ा रहता है तो धूल मिट्टी के कारण थोड़ा सा गंदा हो जाता है। अब करते हैं अच्छे से सफाई अपन अपने शेरा की। दोस्तों सफाई अपनी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसे चालू करके देखते हैं चालू होता है या नहीं। आज रात की ठंड बहुत ज़्यादा थी, अब चालू करके देखते हैं। तो दोस्तों एक ही सेल्फ में हो चुका है अपना शेरा चालू। अब गेयर डाल के देखते हैं, अब थोड़ा आगे पीछे करके देख लेते हैं।